Good.
सीते जो किनो सब लाभ जो किनो लाभ कबीर एक घड़ी आदि घड़ी कबीर एक घड़ी आदि घड़ी आदि हूँ फुनिया आधी घड़ी
कबीर एक घड़ी आधी घड़ी सावेला को कौन है एक घड़ी आधी घड़ी सावेला को कौन है जित प्रभु को पाई सो मूर्त सो मूर्त भला संजोग है एक घड़ी आधी घड़ी सो मूर्त भला संजोग है जित मिले गुसाई एक घड़ी आधी घड़ी आधी हूं ते आध भक्तन से ती गोसुटे भक्तन से ती गोसुटे जो कीनो भगत मुखे ते बोल दे भगत मुखे ते बोल दे से बचन हो वंदे परगट पहारा जाप दे भगतां का बोलिया परवान है जो की नो सोला भगता का बोलिया परवान है डर गए पवे थाए भगत मुखे ते बोल दे से पर से बचन हो वंदे परगट पहारा जोप दे परगट पहारा जोप दे सब लोग सुन दे भगतन से ती गोसटे बाबा कबीर जी दा आज वाला श्लोक बड़ी डीपली सोच मंगता है इंदे पिछे बड़ी वड्डी कहानी है जेड़ी आपां कुछ मिंटां जा घंटियां विच बयान नहीं कर सकते एक लफज दी परिभाषा ओ है गोष्ठी गोष्ठी किस नाल ए बड़ी कहानी है गोष्ठी दा अखरी अर्थ है बोल चाल गलबात विचार वटांदरा बाबे नानक ने सिद्धा नाल विचार वटांदरा कीता
ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸਿੱਧ ਗੋਸ਼ਟ ਡਿੱਗ ਗਿਆ। ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਆਦਾਨ ਪ੍ਰਦਾਨ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਕਹਿਣੇ, ਬੋਲਣਾ ਚੱਲਣਾ। ਤੇ ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ, ਜਦੋਂ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪਹਿਲਾ ਮੈਸੇਜ ਸੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ, ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਇੱਕ ਪਹਿਲਾ ਨਿਯਮ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ? ਜਬ ਲਗ ਦੁਨੀਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੂੰ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਆਖਰ ਜਿੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਸਾਂਝ ਵੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਹੀ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਜਿਹਾ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਉਹ ਜਿਹਾ ਨਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਮੁਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਉਸ ਮੁਹੱਲੇ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਸਾਂਝ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਨੇੜਤਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਉਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹ ਜਾਣਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਆਇਆ ਮਨੁੱਖ ਜੇ ਪੁੱਛੇ ਵੀ ਨਾ ਵੀ ਫਲਾਣਾ ਆਦਮੀ ਇਸ ਮੁਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਕਦੇ ਸੰਪਰਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਸਾਂਝ ਨਹੀਂ ਬਣੀ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡੀਪਲੀ ਕਿਸੇ ਵਿਚਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਂਝ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਾਧਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਹੈ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ, ਬੋਲੀ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੰਟਰਪ੍ਰੇਟਰ ਕੋਈ ਨਾਲ ਲਵੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਧਨ ਬੋਲੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਦਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦੀ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਗੱਲ ਆਖੀ, ਤੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਂਝ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਧਨ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਬੋਲ, ਬੋਲੀ। ਕੁਝ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕੇ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਸਕੇ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਜਬ ਲਗ ਦੁਨੀਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾਨਕ, ਜਬ ਲਗ ਦੁਨੀਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾਨਕ, ਕਿਛ ਸੁਣੀਏ ਕਿਛ ਕਹੀਏ, ਕੁਝ ਕਹਿ ਕੁਝ ਸੁਣ, ਇਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਗੋਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਇਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਗੋਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ, ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਆਪਣਾ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਦੱਸ ਸਕੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਸਮਝ ਸਕੇ। ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀ ਰੱਬ ਵੱਲੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਕੀ ਬੋਲੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਕੀਰਤਨ ਹੈ। ਇਲਾਕੇ ਵਾਈਜ਼ ਬੋਲੀ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ,
क्योंकि मनुखां ने लोकां ने आगुआं ने बनाईयां ने बोलियां शब्दावली निश्चित कीती है इसे लई लोड़ अनुसार हर साल उस शब्दावली दी संग्रह विच होर होर लफज ऐड हुंदे रहिंदे ने पढ़ के देख लो हर साल ऐड हुंदे ने वो क्यों हुंदे ने क्योंकि लोड़ है जड़ी कोई चीज नवी इजाद हुंदी है उनका नाम ही चाहिदा है इसलिए उनका नाम ऐड हो जाता है शब्दावली बढ़ती रहती है ये मनुखी किरता है पर एक ख्याल करियो बोली तो मनुखी किरता है रब ने जिन्हें हुक्म किया दुनिया में मैनू भेजे उन्हें भी तो दुनिया नाल सांझ पैदा करन दी कोई बोली दिती है जमदे मनुख ने तो बोली सीखनी ली ना पंजाबी सीख सकिया ना हिंदी सीख सकिया ना सिखिया सिखाया अंग्रेजी आया बिल्कुल नहीं जदों बच्चे ने जन्म लिया ओ संसार दी कोई बोली नहीं जानता फिर वो दुनिया च किवें संपर्क पैदा करे अपनी गल किवें अपना दुख सुख किवें सांझा करे रब ने पहली बोली जिहड़ी मनुखता नूं दित्ती है वह दित्ती है रोना ते हसना रोना ते हसना भी एक बोली है एक गल वक्री है कि असी सारे नहीं जानते पर संसार के बहुत सारे लोग जड़े ने जिहड़े नहीं कोई बोली जानते उन्हां दा भी रोना अखां चा थ्रू वेख के रोना वेख के लोग अंदाजा ला लैंदे ने भी ये जरूर दुख इहनूं को है दस बई क्यों रो रहे हैं इहदा मतलब कुछ एहसास है सानूं रोण विच जदों कोई बच्चा हस पैंदा तुसी बच्चा जिन्ना जे जन्म लैण तो कुछ दिनों बाद ही जदों कोई बोली नहीं जानदा उदों भी वह रोंदा भी है ते हसदा भी है ये सारियां गल्लां साडे आम जीवन च समझण वालियां ने हाँ ये गल वक्खरी है कि सारे लोग उंदे रोने ते हसने दी बोली नूं समझदे नहीं मां समझदी है रोया बच्चा माँ ने महसूस किया भी इन्नी देर हो गई दुध नहीं मिलिया इन्हों दिया माँ उनकी पहली सांझ का एक साधन है वह है बोली तो बोली है रोना तो हसना जिहड़ा रब वल्लों मिलिया है ओनू किसी स्कूल विच जाके नहीं पढ़ना पिया बच्चे नू अजे छोटा है बाकी बोलियां किसी स्कूल विच जाके किसी किताब तो पढ़निया पैणगियां याद करने पैणगे उंदे अल्फाज वर्ड की ने रोण हसन दी बोली रब वल्लों ही उन्हूं मिल गई कितों नहीं सिखिया पर मिली क्यों है इसलिए भी जे तू दुनिया विच गया है तो सब तो पहला जिन्नी देर तू दुनिया की बोली नहीं सीखेगा उन्नी देर दुनिया नाल किवें साझ अपना दुख सुख किवें दसेंगा लै मैं तेनू रोना ते हसना दे देना क्योंकि हुक्म कीता है जब लग दुनिया रही है नानक जब लग दुनिया रही है नानक किछ सुनिए किछ कहिए फिर ज्यों ज्यों वड्डा हुंदा जांदा त्यों त्यों बोलियां सिखी जांदा है बोली बदलदी है ओ गोष्टी बदलदी है पहला भावें रोटी नूं ओटी आखदा है पर मां घर दे बच्चे लोग समझ जांदे ने भी ये रोटी मांग रहा है बोली उस तो बाद वड्डा हुंदा है होर शब्दावली बदलती है होर होर बोलियां सीखता है पढ़ता चला जाता है इंदा मतलब किस लिए सीखता है ताकि मैं किसी नाल गोष्ठी कर सकता किसी की गल समझ सकता तो किसी नूं अपनी गल कह सकता इसलिए गुरु ने आख्या भी दुनिया जिन्नी देर रहना है तू कुछ सुनना है ते कुछ कहना है ते जिन्नू सुनना कहना नहीं आया गुरु कहिंदे ने उंदे वर्गा मूर्ख कोई नहीं इहदा मतलब गोष्ठी दुनिया दे हर जीव दा एक मुढला करम है
सतगुरु ने बाणी विच आख्या है। कहन लगे एक बड़े खूबसूरत ने लोग, बड़े चंगे लोग, सियाने ने जेड़े किसे नू कुछ कहना भी जानते ने भी किवें कहना है। शब्दावली दी परख है उन्हां नू, सगल बोलन के माहे विचार है उन्हां नू, ते किसे दी गल नू समझदे भी नहीं। सतगुरु ने बाणी विच आख्या है, कहन लगे एक कह जानन, एक कह जानन कह आ बुझन। गुरबाणी विचार गल दे जो गुरु कहंदे, एक कह जानन कहे आ बुझन ते नर सुगुण स्वरूप। वो कहना भी जान दे, सुनना भी जान दे, उन्हां नू बोलना आउंदा है, उन्हां नू बोली समझ नहीं आउंदी, ते जिन्हां नू ना कहना आउंदा है ना सुनना आउंदा है ओहो ही मनमुख ने, ओह ही बेमुख ने। किसे नाल गल करनी तां कितें रह गई, वह गुरु दे कोल बैठे गुरु की गल सुनदे नहीं, अपनी गल गुरु नूं कह नहीं सकते, क्योंकि कम्यूनीकेशन का सांझ का तरीका तो बोली सी, वह गोष्ठी है नहीं। मैं गल करा गुरबाणी विच इत्थों तक आख्या भी जदों मनुख संसार अंदर आउंदा है, ज्यों ज्यों वड्डा हुंदा जांदा है, पढ़िया लिखिया विद्वान हुंदा जांदा है, उनका गोष्ठी का सिस्टम बदलता जाता है, रहिंदा गोष्ठी विच। जदों जन्म लिया सी उदों रो के हस के गोष्ठी कीती सी, हुण ज्यों ज्यों बोली बदलती गई त्यों त्यों गोष्ठी के साधन बदलते गए। वड्डे लोगों में बैठ के मीटिंगों में जाके आप सांझ पैदा करता है। तो गुरु ने आख्या बड़ी मुश्किल एक गल बन गई, मनुख दुनिया की बोली सीख सीख के दुनिया नाल सांझ पैदा कर रहा है, पर रब जिन्हें सब कुछ दिता है, जिन्हें भेजे है, उनके नाल इंदी कोई सांझ नहीं। वो सांझ क्यों नहीं, क्योंकि उनकी बोली नहीं जानता, ना समझदा, ना गल करता, ते उनकी बोली सीखने वास्ते किसी को जाना पाएगा ना। जे सानू इंग्लिश पढ़ने वास्ते किसी स्कूल जाना पैंदा है, जे हिंदी पंजाबी पढ़ने वास्ते कोई साधन लगता, तो फिर रब की बोली सीखने लिए भी जाना पाएगा। गुरु ने बाणी विच आख्या, हर गल का जवाब दिता, कह लगे गुर सज्जन मैंडा मेल हरे, गुर सज्जन मैंडा मेल हरे। हे मेरे प्रभु, मैनू गुरु मिला दे, मैनू गुरु मिला दे। क्यों के सतगुरु पासों हर गोष्ट पूछण। कहन लगे गुर सतगुरु मैंडा मेल हरे, कर सांझी हर गुण गावां, उन्दे नाल मैं कोई सांझ पैदा करके हरी दे रब दे राह ते तुरां, ते रब नाल जे मिलां ते मैनू फिर बोली चाहीदी है। सतगुरु पासों हर गोष्ट पूछा, सतगुरु कोलों मैं रब दी गोष्ट, रब दे नाल गलबात पूछा, क्योंकि रब भी भगत नाल इत गल, क्योंकि इत्थे क्यों आया है लफ्ज भगतन सेती गोष्टे। मैं हैरान होया, रब भगत दी बोली समझदा, भगत दी बोली सुनदा, गुरबाणी विच लफज ने। कहन लगे सुन समाध गुफा ते आसन,
केवल ब्रह्म पूरन ते बासन भगत संग प्रभ गोसित करत। गल बात प्रभु जेड़ा भगत नाल गल बात करता है, भगत नाल गल बात करता है, इंदा मतलब भगत दी ते रब दी बोली मिलती है। ते जिथे सांझ पैदा हो जाए उथे कई चीजा की सांझ पैदा हो जाती, इतवार बन जाता। इसलिए गुरु ने बाणी विच आख्या कि रतन जवेहर नाम सत संतोख ज्ञान सुख सहज दया का पोता हर भगतां हवाले होता। सांझ पैदा कर ली ते रब ने जिहड़ियां कीमती वस्तुआं सन मेरियां इतवार नाल उहनूं संभाल दित्तियां, लै सांभ के रख। जे तेरे कोलों कोई लैणा चाहे दे दई, पर वेखी जिहड़ा जिवें तूं मेरे नाल सांझ पैदा बोली दी कीती है ना, विचार वटांदरा कीता, विचारां दा विचार सांझ कीती है, एवें जिहड़ा तेरे नाल विचारां दी सांझ पैदा करे उहनूं वंडी। कह लगे रतन जवेहर नाम सत संतोख ज्ञान सुख सहज दया का पोता हर भगतां हवाले होता। मैं हैरान होया बाणी विच एक लफज आ गया, कहन लगे हर एक दे नाल भी सांझ नहीं पैदा कीती जांदी, जिंदे विचार ही नहीं मिलदे, जिंदी बोली नहीं उंदे नाल सांझ कादी। इसे लई बाणी अंदर एक गल होर स्पष्ट कर दिती, इंदे नाल सांझ पैदा करी, इंदे नाल ना करी। सद्गुरु ने बाणी विच आखिया, कहन लगे संत मिले किछ सुनिए कहिए, सुनिए कहिए की गोस्ती, क्योंकि साधु वो है जेड़ा रब दी गल तेनू समझाएगा करेगा, जेड़ा डेरिया दी गल समझाएगा, कूड़ दी गल समझाएगा, उहदे नाल सांझ ना पैदा करी। कहन लगे संत मिले किछ सुनिए कहिए, मिले असंत, मिले असंत मस्त कर रही है, उथे गल ही ना कर, उत्थे चुप चंगी है, खामोशी चंगी है, उत्थे कोई संपर्क। गोष्ठी का मतलब है सांझ पैदा करनी, इहदा मतलब किसे असंत नाल साकत पुरश नाल कोई सांझ ना पैदा कर, बल्कि जे वह कोई गल करे भी तो उहदी गल सुन भी ना। सतगुरु ने बाणी अंदर हर गल का जवाब दिता, कहन लगे साकत का बकना, उथे लफड़ा बकना है, आप बकना किनू कहने, फलाना बक रहा बोल रहे। कहन लगे साकत का बकना इं जानो, जे कोई साकत पुरश थोड़े नाल गल करना चाहे, विचार वटांदरा करके थोड़े नाल कोई कह सुन के सांझ पैदा करना चाहे, तो उनकी गल सुनी भी अनसुनी कर दियो। किवें जिमें पवन चलती है, हवा चलती है, तो उनके नाल पत्ते खड़ खड़ करते हैं, पत्ते खड़ खड़ करते हैं दरख्तों के, कभी असी ध्यान दिता है भी ये पत्ते की कहते हैं, कभी नहीं। तो हवा चलती पी है, पत्ते खड़ खड़ करते हैं, हवा चलती पी है, सां सां की आवाज आ रही, सानू की। कह लगे साकत पुरश जे कोई तुहाडे नाल संपर्क पैदा करना चाहे, उनकी गल सुनी भी अनसुनी कर दे। साकत का बकना इउं जानो जैसे पवन चुलाही, जिवें पवन चलदी है। क्यों? क्योंकि संत मिले कुछ सुनिए कही है, मिले असंत मस्त कर रही है, मस्त कहते चुप करके बैठा रहना, उनकी सुनी अनसुनी कर देनी।
मिले असंत मस्त कर रही है। बाबा बोलना बोलना तो है, तू आप ही तो आख्या कि जिनी देर दुनिया च रहना है कुछ बोल तो कुछ सुन। की करा जवाब सी, बाबा बोलना क्या कही है, जैसे राम नाम रिव रही है। मैं आखिरी लगता ते पुजा जिथे एक गल बड़ी खूबसूरत आखी, कह लगे बोलन विच विकार भी पैदा होंदे ने, क्योंकि जदों तुसी किसे साकत पुरुष नाल बुरे आदमी नाल सांझ पैदा बोलन दी करदे हो, उत्थे कोई ना कोई गल ऐसी पैदा होंदी है, दुश्मनी वध जांदी आ, दुश्मनी भी तो बोलन तो वधदी। गुरु ने आख्या बोलत बोलत बड़े विकारा, उत्थे कोई ना कोई विकार पैदा होता है। पर कहन लगा जी करा कि बिन बोले क्या करे बेचारा, जे बोलना छड़ दें तो विचार नहीं हो सकते, जिन्नी विचार है वह तो बोलन नाल ही होनी है। तुसी कहंदे हो बोलत बोलत बड़े बेकारा, कहन लगे इको तरीका है कि बोलन लग्या ये वेख मैं किंदे नाल बोलना है। लो इत्थे बाबा कबीर जी दे श्लोक दा अज दा जवाब है। कहन लगे बोलना नहीं छड़ना, जब लग दुनिया रही है नानक किस सुनिए किस कही, बोलना नहीं छड़ना, बोलना है विचार वटांदरा करना है, हर किसे नाल सांझ पा, कदे भी विचार दे दरवाजे बंद नहीं करने, विचार करने है, पर विचार करन लगिया ए सोचना है किंदे नाल करनी है किंदे नाल नहीं करनी। जे साकत नाल करेगा तो साकत का बकना है, वो जानू, जे साकत नाल करेगा तो बोलत बोलत बड़े बेकारा होगा। फिर सवाल खड़ा हो जाएगा कि बिन बोले क्या करे बेचारा। कहने लगे इसलिए विचार ना छड़, बोल बोल ना त्याग, विचार वटांदरा गोष्ठी बिल्कुल ना त्याग, पर कर भगत नाल। बस जवाब ऐसी भगत नाल कर, क्योंकि भगत कोल ओ सारा खजाना है जिहड़ा रब ने उन्हूं दिता है, सुख सहज दया का पोता हर भगतां हवाले होता, उन्दे कोल ओ खजाना है। जदों तू भगत नाल सांझ पैदा करेगा, बंदगी वाले नाल सांझ पैदा करेगा, तो उत्थों तैनू ओ वस्तुआं ओ खजाने का हिस्सा मिलेगा, लाभ होगा। भगतन सेती गोस्ते जो किनो सो लाभ, क्योंकि उन्दे कोल खजाना है। इसलिए बोल नहीं छड़ने, दुनिया अंदर सांझ पैदा करनी है, पर ये सोच के करनी है कि किंदे नाल सांझ करा किंदे नाल ना करा। इसे गल दा जवाब बाबा कबीर जी ने दिता दो हरफी दो लाइना विच, ते कहन लगे भगतन सेती गोष्टे भगतन सेती गोष्टे जो किनो सो लाभ, जो किनो सो लाभ, कबीर एक घड़ी आधी घड़ी, जिन्ना भी समा उन्दे नाल सांझ पैदा करदियां गुजर जाए उन्दे विच तैनू लाभ मिलेगा। कभी एक घड़ी आधी घड़ी, आधी होते आ
बाबा कबीर जी ने जीवन का जरूरी मकसद समझाया है कि संगत किंदी करनी है, गोष्ठी सांझ किंदे नाल पैदा करनी है, ते जे किसी साकत पुरुष नाल कोई टकराव हो भी जावे ते उन्दी सुनी अनसुनी किवें करनी है, अपने आप नूं किवें बचाना है। जिवें बाबा कबीर जी दा ही श्लोक है, साकत संग न कीजिए दूरों जाइए भाग, बासो निकाल कारो परसिए तो किछ लागे दाग। इउं संसार विच रहिंदिआं होइआं विच दुनिया सेव कमाइए तां दरगे बैसन पाइए, ते इसे लई कह दित्ता कि जिन्नी देर जब लग दुनिया रहिए नानक किछ सुनिए किछ कहिए। किवें उस कहिए ते सुनिए वाली जिहड़ी बिरती है वह बनाउणी है, ते किस तरह अपने जीवन नूं कहन सुनन विच सुरक्षित करना है। इन्हां शब्दां नाल खिमां दा जाचे कहां फतेह बुलाओ, वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।